module which we are studying. All these processes, gas welding, arc welding we have done, manual metal arc welding, gas welding, that is long back we done, submerged arc welding, plasma arc welding, electro slag welding. Then uh, yesterday we covered thermit welding and friction welding. Now which one is remaining is laser beam welding, electron beam welding, and these resistance welding processes that is remaining. So now we will see uh, resistance welding processes today, popularly known as spot welding processes. Spot welding process, you must have seen thin sheet metal and spots are made at regular interval, that is known as spot welding process. Nearby workshops sometimes they will show you um, spot welding and projection welding, that is the part of resistance welding processes. So we will go to this PE second, which is uh, a group of notes I have collected. So resistance welding, we will go. Resistance welding basics first we will see. I am arranging this syllabus in a way that people will understand easily. So at start I am showing you one video, or rather we can say animation. So metal parts are squeezed. Okay. See, in resistance welding, what happens? Resistance welding process is a group of process wherein uh, metal is joined due to the heat produced by the resistance of the material to the flow of current. Heat is produced due to the resistance of the material to the flow of current. For example, on the two sides, two copper electrodes are there. Copper electrodes are used because the copper has a high conductivity, and also high thermal conductivity, electrical conductivity as well as thermal conductivity. So what happens? Current easily passes from one end to another end, even if there is some barrier in between. So current will take the shortest path. If one electrode is connected to negative and another one is to positive, then what happens? Current takes the this path when it touches to this material. Now you can see in this figure, in this animation, the top part is shown by white color and this bottom is gray color. So this is to be joined to each other. So what happens in this is a resistance welding process. Probably this spot welding process, which is called when the stick type electrodes are there, then it is spot welding process. So this is one electrode on the top, this is another electrode on the bottom. So when they touch to this two workpieces on the two sides, what happens? If one is connected to negative and another to positive, current starts flowing through this. So what happens is, at this interface there is a high resistance of these two materials to the flow of current, and what happens is a nugget is formed. Nugget is formed in sense, at this portion the both this material fuse into each other, and when sufficient temperature is there, you can see by that red hot region, and then you can give the press by hand. In case of mechanical press, you can push your foot pedal, then what happens is these two electrodes are squeezed to each other, means they will press against each other. What is the result is this heated portion which is at the bottom of this top plate and at the top of the bottom plate, this portion which I am indicating by the arrow, that is nugget is formed there, and one spot is formed, means at that point these two materials are joined. So at regular distances where we want, we can give spots. मतलब ये इसको बाद में हम फुट पैडल रिलीज करेंगे तो हमारा ये जो पोर्शन है वो ऊपर निकल आएगा. फिर हम लोग थोड़ा सा ये दोनों जो शीट्स है, जो लैप जॉइंट है, एक के ऊपर एक दूसरे ऐसे शीट्स हमने लगाए, that will be pushed forward, and wherever we need the spot, there we will press our foot pedal. Then again those at that portion, these two electrodes will touch the workpiece. Then when the current is passed,
there will be resistance of the material, and when that middle portion get heated, we press the foot pedal again. This electrode will be coming down and will squeeze. So at regular interval we will make the spots. So we will continue this video, you will come to know. Okay, so I'm continuing with this video. देखो what is happening. वेल्ड टिप इंटरफेस में रेजिस्टेंस हो रहा है टू द फ्लो ऑफ करंट. तो रेजिस्टेंस ऑफ फ्लो ऑफ करंट मतलब आई स्क्वायर आर टी हीट तैयार हो रहा है, आई स्क्वायर आर, बिकॉज हीट इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर ना. सो see here what is happening. These are weld gun fully closed, means the two electrodes are fully closed. Then what happens is squeeze time now. तो उसको थोड़ा सा स्क्वीज करेंगे हम लोग, थोड़ा सा दबाएंगे एक दूसरे में. एक बार स्क्वीज किया, थोड़ा सा दबाया, तो करंट विल स्टार्ट फ्लोइंग. करंट विल टेक द शॉर्टेस्ट पाथ. इट विल गो फ्रॉम दिस टू दिस. ये ऐसा नहीं जाएगा घूम के. अगर यहाँ ऐसा कुछ जाता था तो यहाँ स्पॉट बनता, लेकिन ऐसा नहीं है, इधर ही वो स्पॉट आएगा, क्योंकि यहाँ से करंट फ्लो है तो यहाँ पे रेजिस्टेंस होगा. तो आई स्क्वायर इंटू आर ये तुम्हारा हीट आएगा, तो यहाँ पे स्पॉट बनेगा प्रेशर देने की वजह से. अभी ये आप बोलेंगे ये अंदर क्या है, तो ये इलेक्ट्रोड अंदर से हॉलो है और वाटर अरेंजमेंट रहता है अंदर में, वाटर इन वाटर आउट. तो क्या होता है, ड्यू टू फ्रीक्वेंट वेल्डिंग इलेक्ट्रोड गेट्स हीटेड, and that's why it is possible that the electron may bulge due to heat. So electrode should be cooled frequently. That's why water cooling arrangement is provided in the electrode. That water in and water out, that arrangement is always there. That is cooling arrangement. So you can see here that nugget is formed टॉप प्लेट के बॉटम साइड में और बॉटम साइड के टॉप प्लेट में. ऐसा नगेट फॉर्म होता है, यानी स्पॉट फॉर्म होता है. So this is known as spot welding. So you can see this by these photos are taken from high-speed camera. So this video is good for learning purpose. That animation is there. That's why I have selected it initially only. कि आपको एकदम पहले प्रोसेस ही दिखाया. एक बार प्रोसेस आपको दिखाया तो क्या होता है कि आप मतलब आपको एक इमेजिन हो जाएगा कि भाई व्हाट इज एग्जैक्टली दिस प्रोसेस. सो ये प्रोसेस क्या है, अभी थोड़ा सा मैं इसको बड़ा करता हूँ. जस्ट अ मिनट. हाँ थोड़ा सा ये प्रोसेस देखो, रेजिस्टेंस प्रोसेस, रेजिस्टेंस वेल्डिंग प्रोसेस. सो डिफरेंट टाइम फेजेस ऑफ स्पॉट वेल्डिंग साइकिल. ये एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत बार आता था पहले. तो ये जो टाइम फेज है ना, इसके साथ साथ यहाँ नीचे ये भी दिया है. मतलब ये देखो, फोर्स ऑन इलेक्ट्रोड और करंट, ये दोनों वाई एक्सिस पे, और तुम्हारा ये भी दिया है टाइम वर्सेस टाइम. सो जैसे जैसे प्रोसेस आगे जाता है तो टाइम आगे चला जाएगा. ये भी टाइम है आगे का. और दिस इज द करंट एंड दिस इज द फोर्स ऑन द इलेक्ट्रोड. तो ये स्टार्ट में फोर्स नहीं है, कुछ नहीं है. ये देखो दोनों प्लेट है, और टॉप प्लेट बॉटम प्लेट. स्टार्ट में फोर्स नहीं है, तो इधर भी कुछ नहीं है, करंट भी कुछ नहीं है, फोर्स भी कुछ नहीं. अभी यहाँ से क्या होता है, ये थोड़ा सा टच हो गया. जैसे ही टच हो गया, करंट स्टार्ट्स फ्लोइंग. करंट स्टार्ट्स फ्लोइंग. तो हियर यू कैन सी एट द बॉटम दिस इज ऑफ टाइम, दिस इज स्क्वीज टाइम. अभी यहाँ से स्क्वीज टाइम चालू होगा. जैसे ही करंट आपका थोड़ा अपना फोर्स बढ़ेगा इलेक्ट्रोड का, दोनों इलेक्ट्रोड का मटेरियल के ऊपर, दिस करंट स्टार्ट्स, दिस एज फोर्स स्टार्ट्स इंक्रीजिंग, देन देयर इज अ स्क्वीज टाइम. ओके, सो दिस पोर्शन इज नोन एज स्क्वीज टाइम. उसको इलेक्ट्रोड से ऐसा थोड़ा सा पक्का हम दबाते जाएंगे. ऐसा फुट पैडल पे हमने प्रेस दबाया तो वो टॉप इलेक्ट्रोड है वो उधर वर्कपीस पे, टॉप प्लेट पे जाके ऐसा दब जाएगा. मैं बाद में एक फिगर दिखाऊंगा आपको
how this arrangement is done, mechanical arrangement is done. In case of hydraulic press, आप just बटन दबाएगा तो हाइड्रोलिक सिलेंडर उसको नीचे दबाएगा, तो हाइड्रोलिक पावर यानी ऑयल पावर से वो ज्यादा ताकतवान मशीन के लिए यूज होता है, ज्यादा थिकनेस के लिए शीट मेटल। ये जनरली ये प्रोसेस है ना शीट मेटल ज्वाइन करने के लिए होता है, थिकर प्लेट के लिए ये नहीं। थिकर प्लेट के लिए अपना रेगुलर वेल्डिंग प्रोसेस है, MMAW, मिग वेल्डिंग, टिग वेल्डिंग और अदर्स। बहुत ज्यादा थिकर है तो SAW, इलेक्ट्रोस्लैग, इलेक्ट्रो गैस, ऐसे बड़े बड़े प्रोसेसेस है। लेकिन ये प्रोसेस है ये थिन मटेरियल के लिए, शीट मेटल वर्क के लिए। तो here you can see this is a and now one thing I want to ask बच्चों ने कुछ बोला नहीं, are you able to listen? Just give me feedback, open your mic. Hello. Yes sir. हाँ ऐसा बोलने का, क्योंकि Yes, मैं नहीं तो मैं अंधेरे में दौड़ता रहूंगा, कहाँ जा रहा है मेरे को मालूम नहीं रहेगा, और बाहर आया तो एकदम इसका नदी का किनारा, आगे कुछ नहीं पीछे कुछ नहीं और घूम गया, ऐसा हो जाएगा मेरा। तो बच्चों ने बीच बीच में बोलना जरूरी है, बिकॉज दिस इज ऑल स्टफ इज गोइंग ऑन फॉर यू एंड आर यू अंडरस्टैंडिंग ना। कुछ प्रॉब्लम है तो मेरे को बोलो। हाँ, एम आई गोइंग फास्ट स्लो, जरा मेरे को बोलो। स्लो तो नहीं हूँ मैं, अच्छा स्पीड है मेरा, लेकिन ये आर यू अंडरस्टैंडिंग ना? हाँ हेलो बच्चों। Yes sir. हाँ तो ये जो Yes, है ना, हाँ अच्छा थैंक यू। तो ये जो है ना, जैसे ही हमारा फोर्स बढ़ता जाएगा ना, तो वो स्क्वीज टाइम है, स्क्वीज कर रहे हैं हम लोग उसको, थोड़ा सा दबा रहे हैं, ऐसा दबा रहे हैं, एकदम ऐसा कचका नहीं दे रहे उसको, एकदम ऐसा जोर से नहीं इम्पैक्ट नहीं कर रहे हम लोग वो पेडल पे, ऐसा धीरे से वेट हम फुट पेडल पे दे देंगे, तो वो ऊपर वाला जो इलेक्ट्रोड है, नीचे वाला फिक्स है, ऊपर वाला जो इलेक्ट्रोड है वो ऐसा दब जाएगा इसके आगे। तो नतीजा क्या होगा कि आपका ये फोर्स बढ़ने लगेगा। एक फोर्स एक पर्टिकुलर टाइम पे अपना आ जाने के बाद करंट का ये वेल्डिंग चालू हो जाएगा। वेल्डिंग चालू हो जाएगा मतलब रेड एंड हॉट पोर्शन आ जाएगा और ये नगेट फॉर्म होना चालू हो जाएगा, ये स्पॉट तैयार होना चालू हो जाएगा। तो ये प्रोसेस एक पर्टिकुलर टाइम तक रहेगा। पर्टिकुलर टाइम यानी थोड़ा सा, ये सब सेकंड की बात है, ये टोटल प्रोसेस है ना कुछ 2-3 सेकंड की। तो ये जो टोटल प्रोसेस है ये कैसे डिवाइड किया हमने, फिर एक फोर्स पर्टिकुलर स्पॉट पे रहेगा और फिक्स रहेगा, और उसमें हम लोग ये जो है वो वेल्ड टाइम है, तो वो वेल्ड यानी नगेट फॉर्म होता रहेगा। सफिशिएंटली गुड नगेट फॉर्म हुआ, एक फाइनल हम लोग उसको प्रेस दे देंगे। एक फोर्स टाइम, जैसे कोई भी स्थिति गर्म है तो बाद में हम प्रेशर दे देना, जैसे फ्रिक्शन वेल्ड में अच्छी तरह से वो गर्म हो गया तो बाद में थ्रस्ट देते हैं ना, वैसे ये गर्म स्थिति में हम लोग लास्ट में हम क्या करेंगे, यहाँ से फोर्स देंगे थोड़ा सा। ओके, लास्ट स्टेज इज फोर्स। तो ये टाइम है ना, ये फोर्ज टाइम है। तो एक्चुअली ये स्पॉट है ना, ये स्पॉट यहाँ पे मिलना चाहिए। तो ये फिगर देखो, ये स्पॉट है ना, ये इसके नीचे यहाँ आना चाहिए, यानी ये जो है ना वेल्ड टाइम का ये जो करंट, ये ऐसा आप देखो, ऐसा यहाँ पे, मतलब ये इसके स्पॉट्स के बराबर, ये स्पॉट्स के नीचे बराबर ये होनी चाहिए। दिस पर्टिकुलर फिगर आई हैव टेकन फ्रॉम वन स्टूडेंट। तो स्टूडेंट को थोड़ा सा मिस्टेक तो करना ही है बेचारे को, तो उसके सेमिनार से ली मैंने थोड़ा सा ये मेरा रह गया था ये पर्टिकुलर फिगर ये चैप्टर का। तो मैंने वो स्टूडेंट को बोला मैं तुम्हारा इस्तेमाल करता हूँ, बोला ठीक है मेरे फिगर का ले लो। तो ये बराबर उसने ये इधर लाया, देखो स्पॉट। लेकिन इधर का जो है ना ये फोर्स टाइम, तो ये शायद उसका थोड़ा सा आगे पीछे हो रहा है, ये रहेगा ये स्पॉट। हाँ ये देखो, ये जो है ना यहाँ तक उसका ये टाइम है, तो थोड़ा सा ऑफसेट आया, तो आप समझ जाओ। ये दिस इज अंडर दिस बराबर एंड दिस इज अंडर दिस, ये भी एकदम बराबर है। ये थोड़ा सा उसमें आगे करना, यहाँ तक करना, और उसके बाद में फोर्स टाइम है एंड हियर इट द प्रोसेस एंड्स हियर। ओके, तो ये रेजिस्टेंस वेल्डिंग प्रोसेस, तो फोर्स दिया जाता है, करंट दिया जाता है, और उसका वो एक साइकिल है अगेंस्ट द टाइम।
तो दिस इज आल्सो इम्पोर्टेंट। रेजिस्टेंस वेल्डिंग प्रोसेस, तो रेजिस्टेंस वेल्डिंग प्रोसेस, स्पॉट वेल्डिंग प्रोसेस पे रेजिस्टेंस वेल्डिंग प्रोसेस के अंडर 4 प्रोसेसेस आते हैं। एक स्पॉट वेल्डिंग प्रोसेस, दूसरा सीम वेल्डिंग प्रोसेस, तीसरा प्रोजेक्शन वेल्डिंग प्रोसेस और चौथा है परजन वेल्डिंग प्रोसेस। तो ये जो 3 मेन है ना, पहले स्पॉट वेल्डिंग, तुम्हारा ये सीम वेल्डिंग और प्रोजेक्शन वेल्डिंग, ये हम लोग स्टडी करने वाले हैं। परजन प्रोसेस एकदम स्पेशल प्रोसेस है, तो हम लोग वो इतना इसमें इंक्लूड नहीं कर रहे। सो ये देखो रेजिस्टेंस वेल्डिंग। अभी स्पॉट वेल्डिंग का हम लोग देखेंगे। हाँ, स्पॉट वेल्डिंग जो मैं बोल रहा था ना, मैकेनिकल टाइप स्पॉट वेल्डिंग प्रोसेस कैसा रहता है, ये देखो, ये आपका मशीन, यू कैन सी दिस मशीन, simplest form of foot operated resistance spot welding, you can see here। हाँ, ये फिक्स इलेक्ट्रोड है बॉटम वाला, ये टॉप वाला है वो मूविंग है, ऊपर नीचे मूव होता है। वो कैसा मूव होता है, देखो लीवर प्रिंसिपल, फुट पेडल, फुट पेडल, यहाँ पे आप इसको दबाओ, ये दबाने के बाद ये फलक्रम है और ये लीवर है। तो यहाँ इसको दबाने के बाद ये कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। शोन इट बाय एरो, यू कैन सी, ये ऊपर चला जाएगा तो ये भी ऊपर चला जाएगा। ये जो लीवर है, इसको ये ऊपर चला जाएगा तो इधर एक ऐसा फलक्रम है, तो ये क्या होगा, ये ऊपर जाएगा तो ये नीचे आएगा। मतलब ये दबाने से क्या होता है, ये हमारा नीचे आता है, और ये रिलीज करने के बाद अंडर स्प्रिंग एक्शन ये इसको ऊपर खिंचाएगा नॉर्मल सिचुएशन में, तो ये ऊपर चला जाएगा। तो अभी स्टार्ट में क्या करते हैं, 2 वर्क पीस यानी 2 शीट मेटल जिसको ज्वाइन करना है, वो एक दूसरे के ऊपर लैप करके साइड से ऐसा इसमें डालेंगे। जो स्पॉट पे हमको स्पॉट चाहिए उसके बराबर उसको नीचे लाएंगे। ये दोनों एक दूसरे को टच करके पहले पोजीशन हम लोग फिक्स करेंगे, हाँ यहाँ पे बराबर करना है, तो थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करना है तो वो कर सकते हैं। एक बार एडजस्टमेंट कर दिया तो फुट पेडल पे प्रेस करेंगे, तो वो दोनों के ऊपर वो स्क्वीज टाइम चालू हो जाएगा। बाद में वेल्डिंग हो जाएगा, लाल कलर आया तो समझने का कि वो स्क्वीजिंग का टाइम आ गया, और फिर इसको एक जोर से ऐसे ये मारने का, प्रेशर देने का फुट पेडल पे, वो फोर्जिंग हो जाएगा, यानी ऊपर वाला इलेक्ट्रोड ऐसा दब जाएगा और वो स्पॉट में नगेट तैयार हो जाएगा। तो आपको इमीडिएटली वो दिखता है। नगेट तैयार होने के बाद ऊपर का जो स्पॉट का जो हिस्सा है शीट मेटल का, वो थोड़ा सा डिप्रेशन में चला जाएगा ऐसा, तो वहां मालूम पड़ता है कि स्पॉट हो गया। और बॉटम में भी एक डिप्रेशन आएगा, वो बॉटम वाले इलेक्ट्रोड का, मतलब इलेक्ट्रोड जहाँ पे प्रेस किया जाता है वहां एक स्पॉट आ जाता है। तो एट रेगुलर इंटरवल स्पॉट वेल्डिंग होता है। ये है ना स्पॉट वेल्डिंग अपने ये ऑटोमोबाइल में बहुत पॉपुलर है। ऑटोमोबाइल में जो अभी तो रोबोट्स आए हैं, रोबोट्स आने के पहले मैन्युअली करते थे। ऐसा एक स्कीजर टाइप गन रहता था, यू कैन सी हियर स्कीजर टाइप गन। ये देखो स्कीजर टाइप गन, इसमें हैंड ग्रिप, इसको दबाया तो ऊपर आएगा, छोड़ दिया तो स्प्रिंग एक्शन से फट से फिर बैठ जाएगा इसमें वर्क पीस में। तो आपको क्या करना है, ऐसा ये दबाना है, ये ग्रिप दबाना है, और जहाँ पे भी शॉर्ट करना है वहां जाके खाली रिलीज करना है, तो उधर दोनों साइड से वो स्पॉट ऐसा आ जाएगा। वो मतलब ऑटोमेटिकली दोनों साइड से, मतलब जहाँ भी आपको स्पॉट चाहिए वहां पे जाके इसको रिलीज करने का, मतलब पहले दबाने का, जहाँ पे चाहिए वहां इलेक्ट्रोड लेके जाके रिलीज करने का, तो आपका उधर स्पॉट हो जाएगा। एज यूजुअल इसको निगेटिव देंगे, इसको पॉजिटिव देंगे। अभी इसमें क्या रहता है, ये जो स्कीजर टाइप ये गन है ना, इसमें एक लोकल ट्रांसफार्मर रहता है, इधर ही एक अरेंजमेंट किया रहता है ट्रांसफार्मर, और उसको फिर जोड़ा जाएगा, यहाँ नेगेटिव यहाँ पॉजिटिव। तो ये है ना, जैसा कन्वेयर बेल्ट पे कोई अब अगर स्पॉट वेल्डिंग करना है आपको, शीट मेटल वर्क कहाँ रहता है, ऑटोमोबाइल वर्क में बहुत सा स्पॉट वेल्डिंग रहता है। तो वो आपके कन्वेयर में उधर से गाड़ी तैयार होके आएगी, जैसे सब असेंबली तैयार होके आएगी, तो वो उनका मास प्रोडक्शन रहता है। एक गाड़ी आपके एक 10-15 फीट का आपका एक रेंज रहेगा, उतने में उसको वो काम करना है, तो हाईली स्किल्ड लेबर इज इसेंशियल कि उसको उतने स्पॉट्स वो टाइम में मारने, तो गाड़ी आगे चली जाएगी, क्योंकि कन्वेयर आपका कंटिन्यूस घूमता रहेगा, एक के बाद एक गाड़ियां आती रहेंगी, एंड ही हैज टू डू द स्पॉट वेल्डिंग। और इसको लिफ्ट करने के लिए उधर एक छोटी सी ऐसी हॉइस्ट या ऐसा छोटी सी एक क्रेन भी रहेगी। तो ये सब ऑटोमोबाइल महिंद्रा में मैंने पहले देखा है। Nowadays, all these manual things have been replaced by robots. रोबोट्स ये करते हैं ऐसा,
सब स्पॉट वेल्डिंग वगैरह मैं थोड़ा सा दिखाऊंगा आपको। शायद मेरे पास वो रोबोट वाली वीडियो शायद नहीं होगी, तो आप लोग बाद में देख लेना, या मैं यूट्यूब पे ढूंढ के भी आपको दिखा सकता हूँ। हाँ, तो ये स्कीजर टाइप ये हैंडी गन रहते हैं, स्मॉल पोर्टेबल गन विथ इंटीग्रल ट्रांसफॉर्मर। तो ये पहले महिंद्रा में वगैरह, महिंद्रा जीप डिवीजन में वगैरह मैंने देखा है। अभी लेटेस्ट पोजीशन मालूम नहीं, उन्होंने रोबोट वगैरह बिठाया क्या क्या मालूम। बाकी ये मारुति, इंडिका प्लांट, टाटा, इसमें सब रोबोट्स है सब। तो ये देखो यहाँ पे ये मैकेनिकल टाइप ये है। और ये जो इलेक्ट्रोड रहता है ना, ये अंदर से ऐसा रहता है। एक जगह वो एनिमेशन में दिखा है ना, वो ये इलेक्ट्रोड ऐसा रहेगा। इलेक्ट्रोड जहाँ पे प्रेशर देने वाला है उधर थिक रहता है थोड़ा सा, क्योंकि ये इसका वेयर रेजिस्टेंस थोड़ा ज्यादा होना जरूरी है। और इसको ये मतलब क्या है कि ये टिप थोड़ा सा खराब होगा ना बाद में हीट से, तो उसको थोड़ा सा ग्राइंडिंग वगैरह करना पड़ता है। तो ये थोड़ा सा थिक रहता है प्लेट। और अंदर ये हॉलो है, देखो वाटर इन वाटर आउट अरेंजमेंट है। पानी अंदर से आता है और बाहर चला जाता है। तो इससे क्या होता है, आपका हीट कैरिड अवे होता है पानी से। तो जब वो बाहर आता है ना पानी आउटलेट से, वो गर्म रहता है, क्योंकि वो नेचुरली कॉपर गर्म होता है, तो वो वहाँ पे हीट ट्रांसफर कर देता है। और ऊपर का इलेक्ट्रोड में ऐसा कैप है, मतलब ये सब अरेंजमेंट अंदर लाना, ये सब करना, इसके लिए एक कैप ओपनिंग होना जरूरी है। तो ये आपका इलेक्ट्रोड का एक्चुअली डिटेल है। ये जो इलेक्ट्रोड है ना, इधर ये देखो, ये जो दोनों इलेक्ट्रोड है ना, इसका ये डिटेल ये मैंने दिखाया। ऑल दिस थिंग्स आर फिगर्स हैव टेकन बाय दैट बुक आई टोल्ड यू, प्रिंसिपल्स ऑफ वेल्डिंग टेक्नोलॉजी, एल.एम. गॉड। इंग्लिश बुक है वो, इंग्लिश लैंग्वेज बुक सोसाइटी का। छोटा सा बुक था लेकिन बहुत सही था। तो एज अ टीचर मैंने उसको भांप लिया कि ये मेरे बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, तो वो मैंने वो ले लिया। एक मिनट, हाँ ये हो गया अभी अपना मैकेनिकल टाइप स्पॉट वेल्डिंग। थोड़ा ये स्कीजर टाइप यानी मैं पोर्टेबल टाइप, ये इलेक्ट्रोड का डिटेल दिखाया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ हाइड्रोलिक स्पॉट वेल्डिंग मशीन कैसा दिखेगा। तो ये थोड़ा इलेक्ट्रिकल अरेंजमेंट उसका दिखा है, अंदर कैसा रहता है स्पॉट वेल्डिंग में। तो ये अंदर का अरेंजमेंट देखो पूरा दिखाया मैंने अंदर का। और उसका अलग अलग जो नाम है ये भी यहाँ पे दिया है मैंने। ये इलेक्ट्रॉनिक पार्ट है बेसिकली। इसको ये हमसे ज्यादा एक्सपेक्टेड नहीं है इसमें। इसमें भी देखो फुट पेडल पे आपने प्रेशर देने के बाद ये सब मैकेनिकल लिंकेज के बजाय अभी इलेक्ट्रॉनिकली ये सब ऑपरेट होता है। और वो केस में क्या होगा, आपका ये जो एयर सिलेंडर है वो एक्टिव हो जाएगा। यहाँ से जो पिस्टन है, ये पिस्टन ऐसा नीचे प्रेस करेगा, विच इज कनेक्टेड टू द अपर आर्म। तो हम जब इसको प्रेस करेंगे तो वो सब कनेक्शन होके यहाँ पे ये ऑपरेट हो जाएगा एयर सिलेंडर। तो ये न्यूमेटिक हुआ है, ये पर्टिकुलर है वो न्यूमेटिक है। एयर सिलेंडर बोले तो न्यूमेटिक। न्यूमा ये नाम है ना, PNEUMA, न्यूमा मीन्स एयर इन लैटिन। तो न्यूमेटिक यानी ये हवा पे चलने वाला, यानी कंप्रेस्ड एयर पे चलने वाला। तो स्मॉल कैपेसिटी है अगर आपके मशीन की, यानी कम थिकनेस के लिए यूज हो रहा है तो न्यूमेटिक चलेगा। अगर थोड़ी थिकनेस ज्यादा है आपके प्लेट की तो हाइड्रोलिक प्रेशर, ऑयल प्रेशर विच कैन अप्लाई मोर प्रेशर, तो हाइड्रोलिक भी सिलेंडर यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो दैट पिस्टन विल पुश हियर एंड दिस इलेक्ट्रोड विल बी कमिंग डाउन। मैकेनिकल में क्या था, हम फुट पैडल से प्रेशर देने के बाद लीवर प्रिंसिपल से वो लीवर और फलक्रम ये टाइप अरेंजमेंट था, वो मैकेनिकली नीचे आता था। तो ये दोनों अरेंजमेंट अवेलेबल रहते हैं, न्यूमेटिक और हाइड्रोलिक सिलेंडर। तो न्यूमेटिक भी रहेगा, हाइड्रोलिक भी रहेगा, और मैकेनिकल भी रहेगा। सो दिस इज आर द प्रिंसिपल कंपोनेंट्स ऑफ रेजिस्टेंस स्पॉट वेल्डिंग। ये एक हमने यहाँ पे दिखाया है। ऑल दिस थिंग्स आर ऑलरेडी गिवन टू यू, ऑल दिस स्लाइड यू हैव टू सर्च। एक जगह सब नहीं है, जहाँ पे ऐसी जगह वगैरह मिली। स्टार्ट में हमको जरा वो स्लाइड, प्लास्टिक स्लाइड का वगैरह रेशनिंग था, वो पुराने जमाने की बात है। बाद में भरपूर मिलने लगे, लेकिन वो टाइम जितने हमको दिए थे, 1 डजन भर दिए थे, एक्सपेक्टिंग दैट कि टीचर ज्यादा से ज्यादा कितना इस्तेमाल करेगा। मेरे जैसे कोई टीचर जरा ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो मैंने खुद के भी खरीदे, तो 1-2 कम पड़े बाद में, तो इधर का उधर, उधर का इधर हो गया, थोड़ा सा ऐसा हो गया। स्लाइड शुड नॉट सी ब्लैंक है, तो वो कर दिया। आज लगता है कभी कभी अलग करता था तो अच्छा होता था, लेकिन चलो ठीक है, बच्चों को एक बार मटेरियल मिल गए तो बच्चे ढूंढ सकते हैं बाद में। तो मैं ये थोड़ा आपको अभी दिखता हूँ, हाइड्रोलिक स्पॉट वेल्डिंग का हो गया। अभी हम लोग अगला स्लाइड आपको दिखाएंगे। तो ये देखो, इंस्टेड ऑफ इलेक्ट्रोड
इंस्टेड ऑफ इलेक्ट्रोड स्टिक टाइप इलेक्ट्रोड और रॉड टाइप इलेक्ट्रोड, अगर वो इलेक्ट्रोड ऐसा डिस्क टाइप रहेगा तो, ऐसा डिस्क टाइप रहेगा तो सो इट इज पॉसिबल। तो ये डिस्क टाइप इलेक्ट्रोड ये हमने तैयार किया। ये जो नीचे वाला है ना, इसका एरो एक्चुअली थोड़ा सा ये गलत हो गया, ये ऐसा घूमेगा तो ये भी ऐसा घूमने वाला है। मैंने यहाँ किया भी था, वो ब्लैक थोड़ा सा चला गया, तो ये एरो है ना, आप लोग थोड़ा चेंज करो। नीचे वाला ये डायरेक्शन में आना चाहिए, एंटी क्लॉकवाइज में। ये क्लॉकवाइज आ रहा है और ये एंटी क्लॉकवाइज आना चाहिए, तभी तो अपना ये दोनों मटेरियल आगे जाएगा ना। इसमें क्या है, अ कंटिन्यूअस सीम, ए कंटिन्यूअस सीम इज फॉर्म। मतलब स्पॉट वेल्डिंग में क्या होता है कि जगह जगह अलग अलग स्पॉट तैयार होगा, इन बिटवीन जो पोर्शन है वो तो खाली रह जाएगा। तो जितना सीम, अगर आपको एकदम स्ट्रॉन्ग बॉन्ड चाहिए तो आपको सीम वेल्डिंग, यानी कि ये दोनों डिस्क है ना, ऐसा घूमता रहेगा और उसके बीच में एक निगेटिव एक पॉजिटिव एज यूजुअल, तो वो उसमें से दो मटेरियल ऐसा पास किया लैप जॉइंट वाला, तो आपका सीम तैयार हो जाएगा, एक कंटिन्यूअस सीम तैयार होता है जाएगा ऐसा। जैसे हम लोग वो प्लास्टिक को करते हैं ना, प्लास्टिक को मेल करते थे, पूरा एक सीम बनाते हैं वैसा ये दो शीट मेटल को ज्वाइन करने के लिए ऊपर से और नीचे से ऐसा रोलर ये घुमाया, डिस्क घुमाया, तो आपका सीम तैयार होगा। इट विल बी मोर क्लियर व्हेन आई शो यू दैट वीडियो। ओके, सिमिलरली ये प्रोजेक्शन वेल्डिंग देखो। तो प्रोजेक्शन वेल्डिंग में भी कैसा है, प्रोजेक्शन वेल्डिंग में हमें जहां पे एग्जैक्टली चाहिए स्पॉट वो हो जाएगा। मतलब एक पोर्शन नीचे वाला जो है ना, सिंपल एक प्लेट रहेगा और ऊपर का जो पोर्शन है जो ज्वाइन करना है उसको नीचे ऐसे प्रोजेक्शंस रहेंगे। तो ऊपर का जब वो फ्लैट इलेक्ट्रोड जब उसको प्रेस करेगा तो ये जो प्रोजेक्टेड पॉइंट्स है ना, यहाँ पे एक्चुअली स्पॉट्स आ जाएंगे, मतलब वहां पे ज्वाइन हो जाएगा वो पोर्शन आपका ना। तो ये प्रोजेक्शन वेल्डिंग है, इट इज अ मॉडिफिकेशन। ऑल दीज आर रेजिस्टेंस वेल्डिंग प्रोसेस। प्रोजेक्शन वेल्डिंग इज द एक्सटेंशन ऑफ स्पॉट वेल्डिंग प्रोसेस। सीम वेल्डिंग सर्कुलर इलेक्ट्रोड है, डिस्क टाइप इंस्टेड ऑफ स्टिक टाइप इलेक्ट्रोड, तो कंटिन्यूअस सीम आ जाएंगी। तो ये मैं और एक स्लाइड आपको दिखाता हूँ प्रोजेक्शन वेल्डिंग के ऊपर। तो प्रोजेक्शन वेल्डिंग के कंपोनेंट्स कहते रहते हैं, एप्लीकेशन ऑफ प्रोजेक्शन वेल्डिंग। ये देखो, स्फेरिकल थोड़ा सा ऐसा करेगा तो यहाँ पे स्पॉट आ जाएगा, मतलब एट इंटेंडेड पोर्शन हमको स्पॉट हो जाएगा। ये देखो क्रॉस वायर है ना, ये क्रॉस वायर पे आपका यहाँ पे स्पॉट तैयार होगा जिस पोर्शन पे। ये पिरामिडल है तो यहाँ पे थोड़ा एक्सटेंशन किया है एक पार्ट का, तो यहाँ पे स्पॉट आ जाएगा आपका। तो ये जो है ना क्रॉस वायर का ये आप कहाँ देख सकते हैं मालूम है क्या, अपने किचन का वो जो मॉड्यूलर किचन का ग्रिल रहता है ना, मॉड्यूलर किचन का ग्रिल या अपना यूटेंसिल रखने के लिए वो जालीज वगैरह रहते हैं ना, ऐसे क्रॉस एक दूसरे के ऊपर। तो ऐसे स्मॉल स्मॉल शॉप्स आपको देखने को मिलेंगे, स्मॉल स्मॉल वर्कशॉप प्रोजेक्शन वेल्डिंग पे। तो वो स्टेनलेस स्टील के रॉड एक दूसरे को ऐसा प्रेस करके ये बनाते हैं ना पूरा कंपोनेंट। अभी यहाँ पे अगर ये होता था, ये कैमरा थोड़ा दिखता था तो मैं आपको वो भी दिखाता था, प्रोजेक्शन वेल्डिंग का कंपोनेंट दिखाता था आपको। तो वो अभी कैमरा थोड़ा मेरा ये चालू रहता है, वो टाइम अपना कैमरा बंद रहता है। तो यू कैन सी अपना जो क्रेट रहता है यूटेंसिल रखने का, किचन में मम्मी को पूछो आपका ये क्रेट कहाँ है, मॉड्यूलर किचन ऐसा खींच के देखो, दो रॉड ऐसा वो बराबर वो स्पॉट पे ये इधर पे ज्वाइन हुआ। तो दीज आर एप्लीकेशन ऑफ प्रोजेक्शन वेल्डिंग है। और एप्लीकेशन आपके देखो ना, फ्लेंज नीचे एक प्लेट को ज्वाइन किया है तो वो एट पर्टिकुलर स्पॉट पे ज्वाइन होगा। यू कैन सी वेरियस ये देखो, ये पर्टिकुलर नट अगर हमको स्टड को ज्वाइन करना है तो 6 जगह थोड़ा सा ऐसा प्रोजेक्शन अगर इसको आएंगे और हमने प्रेस किया तो वो 6 जगह इक्वली बराबर प्रेस हो जाएगा। सो ऑल दीज आर द प्रोजेक्शन वेल्डिंग एग्जांपल। नाउ आई विल गो टू दिस इज 3.2 ना, इसके बाद क्या था मेरा, शायद 4 था, हाँ रेजिस्टेंस सीम वेल्डिंग। अभी हमको ये स्पॉट वेल्डिंग तो हमने ये पहले इसमें देख लिया, रेजिस्टेंस वेल्डिंग बेसिक में। मैं फिर एक बार आपको दिखाता हूँ। ये देखो वो स्पॉट वेल्डिंग रोबोट है ये, हाँ ये स्पॉट वेल्डिंग का स्टिक टाइप इलेक्ट्रोड। यू कैन सी हाँ करंट पास हो रहा है, स्क्वीज टाइम चालू है। स्क्वीज टाइम चालू होने के बाद अभी वेल्डिंग टाइम चालू हो जाएगा थोड़ी देर में, बिकॉज दिस इंटरफेस इज हीटेड। देखो रेड हॉट हो गए, थोड़ा सा अंधेर शाम को भी आ जाता है
और बाद में प्रेशर दे दिया, नगेट फॉर्म हो गया, फोर्स दे दिया दोनों साइड से और उसको रिलीज किया तो अपना स्पॉट हो गया। देखो फिर से ये देखो कैसा होता है, यू कैन सी हियर प्रेशर दे दिया दोनों साइड से, फुल्ली क्लोज, space time, then weld time, and space time, then weld time, and force time last में जो हमने वो साइकिल देखी इसके हिसाब से। So you can see here, huh? It's quite interesting. And production processes are quite interesting if you see animation or video. आसपास किसी शॉप में नजदीक में वगैरह है तो स्पॉट वेल्डिंग आप लोग भी जाके देख सकते हैं। आपने 2-4 मिनट भी देख लिया। देखो अंदर कूलिंग अरेंजमेंट जो दिखा है ना, तो मैंने भी दिखाया था मेरे स्लाइड में, तो वो इसमें भी दिखा है। हॉलो रहता है अंदर से, वो वाटर आने जाने के लिए जगह रहती है, so that heat dissipation should be the our motto. Otherwise electrode will be damaged. तो बार बार इलेक्ट्रोड कौन चेंज करेगा भाई, इसलिए वो उसको अंदर कूलिंग अरेंजमेंट रहता है। ये हो गया ना, नगेट इज फॉर्म। हाँ ये ऐसा दिखता है देखो। तो दिस इज अबाउट स्पॉट वेल्डिंग। अभी सीम वेल्डिंग भी आपको दिखाऊंगा। सीम वेल्डिंग का भी एक अच्छा वीडियो है अपने पास। तो ये हो गया आपका स्पॉट वेल्डिंग है। अभी मैं आपको सीम वेल्डिंग का ये दिखाऊंगा, सीम एंड प्रोजेक्शंस। ये क्या हो गया, ये रेजिस्टेंस सीम वेल्डिंग। देखो बच्चों, इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग, दिस इज न्यू थिंग टू यू। देखो ये सीम बन रहा है, कंटिन्यूअस सीम आप देख रहे हो। दो मेटल जो ज्वाइन करने हैं वो एक दूसरे, कॉपर इलेक्ट्रोड है, साइड का पोर्शन ब्रास से बना है, सब कुछ कॉपर से परिवर्तन है, कॉपर महंगा है ना, इसलिए थोड़ा सा साइड का मटेरियल इसका बना है ब्रास का, और जो एग्जैक्ट जो रोटेट करने वाला है ये जो है ना वो कॉपर का है। अभी देखो ये टू शीट मेटल, ये क्या क्यों नहीं रुक गया, एक मिनट आपको यही दिखाना था, जस्ट अ मिनट। ये देखो ये टू शीट मेटल, ऊपर का और नीचे का, थोड़ा सा ब्लर आ रहा है ऊपर के, इसके लिए चमक रहा है वो रिफ्लेक्ट होके। तो ऊपर का एक शीट मेटल है और दूसरा है, तो दोनों को ज्वाइन करना है, तो ये इसमें ज्वाइन हो गया। यू कैन सी हियर टू एग्जैक्टली यू कैन, ये देखो ये दो अभी क्लियर दिख रहे, ऊपर का पोर्शन नीचे का पोर्शन, इसको ज्वाइन करना है, तो ये देखो आपका ये तैयार। यू कैन सी अ सीम वेरी क्लियरली हियर, कंटिन्यूअस सीम है, कंटिन्यूअस जैसा आर्क वेल्डिंग से मारा हो वैसा नहीं है। लेकिन इसका भी एक लिमिटेशन है, शीट मेटल को ही यूज होता है, ज्यादा थिक अगर आपका प्लेट है तो वो पॉसिबल नहीं है, उसको आपको वो वी मार के आपको रेगुलर वेल्डिंग ही करना पड़ेगा, आर्क वेल्डिंग। तो देखो दिस इज अबाउट दैट सीम वेल्डिंग। हाँ ये देखो मस्त, दिस प्रोसेस इज गोइंग ऑन। तो ये आपका एक हो गया। देन बाद में एक है ERW ट्यूब का एक है, तो एक तो इससे एक ट्यूब जब बनाते हैं ना कोई भी चीज के ट्यूब, तो देयर आर टू प्रोसेस, एक एक्सट्रूजन ट्यूब, सिमलेस ट्यूब एक रहेगा, एक्सट्रूजन नाम का एक प्रोसेस बाद में हम देखेंगे, और ERW ट्यूब। व्हाट इज ERW? इलेक्ट्रिकली रेजिस्टेंस वेल्डेड ट्यूब। तो ऐसा पहले ट्यूब फॉर्म होता है, एक सादा ऐसा शीट मेटल जो है वो पास करते हैं ऐसा प्लेट, और उसको ऐसा कर्वेचर देते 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 उसको नजदीक लाते हैं, और बाद में वो सीम कैसा होता है, देखो अभी ये दोनों जॉइंट है ना, तो उसमें से सीम कैसा होता है कि ये पूरा आपका पोर्शन सील हो जाएगा गर्म करके, देखो ये गर्म हो जाएगा, और बाद में फिर ऐसे उसको स्क्वीज करेंगे। ये सब ऑटोमेटिकली होता है, ऐसे एक पूरा लाइन ही रहता है, प्रोडक्शन लाइन। स्टार्ट में क्या होता है मैं आपको फिर से दिखाऊंगा ये। हाँ ये दोनों साइड से फिर उसको ऐसा दबाएंगे, तो ये इधर क्या हो जाएगा आपका, ये देखो पहले हीट करेंगे इसको और बाद में उसको ज्वाइन करेंगे, देखो हाँ ये क्लोज होते रहेगा धीरे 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 ऐसा सर्कुलर पोर्शन, और वेल्ड होता रहेगा। ये देखो इसको फिर वो प्रेस दे रहे हैं वो सर्कुलर पोर्शन से,
और वो आपका वो जो प्रेशर देने वाला ये जो एरिया है ना सर्कुलर, वो उसके हिसाब से रहेगा, मतलब जो ट्यूब का डायमीटर है उसके हिसाब से वो एनविल रहेगा, तभी नहीं तो वो क्या हो जाएगा, बीच में दब जाएगा। अब क्योंकि हमको सीलिंग काम करना है एग्जैक्टली एट द मिडल पोर्शन करना है ना, वो सॉरी नॉट मिडल पोर्शन, जो में जॉइंट है वहां पे करना है। तो वो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस प्रोसेस है वो ERW ट्यूब का। So they are showing you the animation now. धीरे धीरे उसको पेंट करते हैं अंदर से, और लास्ट में पेरीफेरी पे एक ऐसा गैप रहेगा ना, तो उसको हम सील करेंगे। So that is electric ERW welded tube. बाकी प्रोसेस दिए उसको, अगला प्रोसेस भी दे दिया। So this is about प्रोजेक्शन वेल्डिंग का कुछ वीडियो है क्या, मैं जरा देखता ही है इसका क्यों नहीं हो रहा है। Why it is not क्लोज ही नहीं हो रहा है, why it is not closing? Wait, एक मिनट, जस्ट अ मिनट, ERW हो गया, हाइड्रोलिक स्पॉट वेल्डिंग, प्रोजेक्शन वेल्डिंग का वीडियो कहाँ गया, था मेरे पास, मुझे याद है। हाँ, अभी 10:14 हो गए एक्चुअली। तो हम एक काम करेंगे, प्रोजेक्शन वेल्डिंग का हम बाद में देखेंगे, क्योंकि ये यहाँ पे प्रोजेक्शन वेल्डिंग मशीन आया। ये देखो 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 बच्चों, वही मैं बोला गया कहाँ, ये देखो प्रोजेक्शन वेल्डिंग मशीन, ये कैसा होता है, देखो दो ट्यूब एक दूसरे को, हाँ ये सरदार जी का वीडियो था, वो मुझे याद था। तो इन्होंने वो प्रोजेक्शन वेल्डिंग देखा है, ये मशीन लेके बहुत लोगों ने बिजनेसेस वगैरह चालू किए, क्योंकि ये जो जाली बनाने का जो काम है ना, परपेंडिकुलर दो स्टील का, ये बहुत लोग करते हैं। तो इसमें क्या रहता है, इलेक्ट्रोड थोड़ा सा विड्थ ज्यादा रहता है, मतलब सॉरी डायमीटर उसका ज्यादा रहता है इलेक्ट्रोड का। हाँ, अपने स्पॉट वेल्डिंग में एकदम कम रहेगा, इसमें आपका सफिशिएंटली गुड रहेगा, क्योंकि आपको दो पीसेस को अकोमोडेट करके उसको प्रेशराइज करना है। तो ये देखो बच्चों, दो रॉड एक दूसरे को दबाया, हाउ ब्यूटीफुली ही इज डूइंग दैट, इतना मस्त है देखो ये। ये देखो दो इंडिविजुअल पार्ट 90 डिग्री में लाके जॉइंट दिखाओ भाई, ये देखो देखो, ये क्लोजली दिखा रहे, देखो टू पीसेस, ये जॉइन करने के बाद ये इसके नीचे वाला पोर्शन और उसका ऊपर वाला पोर्शन ये जगह पे स्पॉट हो जाएगा। सो ब्यूटीफुल यार, सो ब्यूटीफुल, video is also beautiful, that product is also beautiful. They are doing nicely, and thank you Sardar for showing uploading this video. This is a very nice video, और हमारे बच्चों के लिए काम आ गया। तो मैं जैसा बोलता हूँ ना, करेक्ट वीडियो का सिलेक्शन करना ये मास्टर का काम है आपकी। तो आई एम दैट मास्टर, जो जिसने तो करेक्ट वीडियो, ऐसे ऐसे 100 वीडियो आपके पास रहेंगे यूट्यूब पे, उसमें अपने बच्चों के लिए कौन सा काम आएगा। तो ये देखो, इसमें तुमको 1 मिनट में इतना सब मालूम पड़ा कि हमको अभी एक्सप्लेन करने का जरूरत नहीं रहा। ओके, और थियरी ऑलरेडी सीखा है, तो दिस इज द वे, अभी आपको मतलब मन में पक्का बैठेगा। सो दिस लेक्चर्स आर एसेंशियल, सो दिस यूट्यूब वीडियोस along with that my commentary, तो ये एक मस्त स्टाइल है सीखने का अभी, as if you are going to some industry, visiting some industry and looking at those processes। तो ये है, तो इंडस्ट्री में वगैरह इंडस्ट्रियल विजिट करना वगैरह जरूर है, कोरोना टाइम में तो पॉसिबल नहीं है, तो हम लोग यही है उसको अभी रिप्लेस कर रहे हैं। ओके, सो वी हैव स्टडीड ऑल द रेजिस्टेंस वेल्डिंग प्रोसेसेस। Today we have studied spot welding processes, we have studied seam welding process, and we studied projection welding process. So now we will